अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, दिस इज़ शुएब फ्राम शेबी टेक। और आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे गेमिंग लैपटॉप की। ये गेमिंग लैपटॉप बजट लैपटॉप है। अगर आपका बजट काफ़ी टाइट है, ये 3000 तक आपको मिल जाएगा। मैकेनिकल कीबोर्ड है। आइए इसको अनबॉक्स करते हैं और इसकी फंक्शनैलिटी वगैरह चेक करते हैं। ओके जी, ये गेमिंग लैपटॉप है। इसके ऊपर लिखा हुआ था X6000। ये थोड़ा सा फट गया है इधर से, चाइनीज़ में लिखा हुआ है। ये लैंग2 की कंपनी है, इसका कीबोर्ड है ये। और काफ़ी मतलब अच्छी कीमत में मिलता है। मतलब अगर आपका बजट बहुत ज़्यादा नहीं है, मतलब 3000 के करीब आपको कोई अच्छा गेमिंग लैपटॉप चाहिए तो गो फॉर इट। वो ये मैकेनिकल कीबोर्ड है, बिल्कुल मेटल की बॉडी के साथ है। आइए इसको अनबॉक्स करते हैं। कहाँ से खुलेगा? अच्छा, ये इस साइड से। ओके, ये आ गया कीबोर्ड। इधर फंस गया है। ओके जी, ये कीबोर्ड है। ये मेटल बॉडी है, वाइट बॉडी वाइट है। और ये देखें, टोटल मैकेनिकल है। वायर के ऊपर ये एक निशान बना हुआ है। ओके, चलिए इसको पीछे से देखते हैं। काफ़ी अच्छी फील देता है बटन इसके। ओके, पीछे कुछ नहीं लिखा हुआ, बस मॉडल नंबर लिखा हुआ है और कंपनी का नाम लिखा हुआ है लैंग2। और ये नीचे रबर के लगे हुए हैं ताकि ये स्लिप ना हो कीबोर्ड। आइए इसको कंप्यूटर के साथ अटैच करते हैं और चेक करते हैं कि कैसा कीबोर्ड है। ये हो गया अटैच। देखिए, काफ़ी अच्छी लाइटिंग सिस्टम है। वाह, काफ़ी नाइस लुक प्रोवाइड करता है आपको। अब इसको चेंज भी कर सकते हैं। अभी चेंज आई थिंक, मुझे पता नहीं चेंज किस तरह से होगा। टाइपिंग वगैरह इसकी करके देखते हैं कैसे करता है। बहुत अच्छी फील देता है ये, और बड़े आराम से बटन काम करते हैं। ये लाइटिंग चेंज हो रही है, ये देखें। फंक्शन के ऊपर दबाएंगे और ये चेंज हो जाएगी। क्या ज़बरदस्त सिस्टम है। बहुत ही मज़ा आएगा। आप बिल्कुल इसके ऊपर गेमिंग एंजॉय करेंगे। बिल्कुल महंगे कीबोर्ड की तरह फीलिंग देगा आपको। बटन इसके इतने खूबसूरत नहीं है, डिज़ाइन भी कोई इतना खूबसूरत नहीं है, लेकिन ये है बड़ी पाई की चीज़। इन पैसों में 3000 के करीब आपको इतना ज़बरदस्त लैपटॉप, काफ़ी हैवी भी है, मैकेनिकल लैपटॉप है, मेटल बॉडी है, हैवी तो होगा। ओके, की को आप रिमूव भी कर सकते हैं। की अच्छे वाली मिल जाती है, अच्छे वाला सेट मिल जाता है, वो आप इसके ऊपर लगा लें खरीद के। बिल्कुल ऐसे नए बन जाएगा जैसे बहुत महंगे वाला कीबोर्ड होता है। लेकिन मैं फ़िलहाल इसी के साथ चलने वाला हूँ। ओके जी, आज के लिए इतना ही। कि अल्लाह हाफिज़।